हे एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। आई होप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। और मैं अरुणा आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने चैनल अरुणा एंड आरती फैमिली व्लॉग्स में। और देखिए फ्रेंड्स, जैसे कि हम सभी जानते हैं कि विंटर आ चुका है अभी, और बच्चों के लिए बहुत ही दिक्कत होने शुरू हो जाती है विंटर के समय में। जैसे विंटर शुरू होता है तो बच्चों की दिक्कतें भी बढ़ जाती हैं, उनको सर्दी जुकाम लगा ही रहता है। जैसे ही हमारी सर्दी की शुरुआत होती है, बचाने की कोशिश करते हैं, उतना ही बच्चे पानी की तरफ भागते हैं, ठंडे में भागते हैं, और मोजे जूते वगैरह भी नहीं डालते हैं। तो इसलिए हम उनको किस तरीके से बचा सकते हैं, तो आज मैं आपके लिए एक ऐसा ऑयल लेके आई हूँ जिससे कि जब आप बच्चे की मालिश करेंगे उसको बना के, तो उनको जल्दी सर्दी जुकाम नहीं होगा। आप जानते हैं कि बच्चे ज़्यादा कपड़े पहनना पसंद नहीं करते हैं, और अ, उनको जितने भी हम सर्दी के जैसे कपड़े पहनाते हैं तो वो उनको नहीं पहनते हैं, उतारने लगते हैं, तो उनको ईचिंग होती है ज़्यादा कपड़े पहनने से। तो हम ऐसा क्या कर सकते हैं अपने बच्चे के लिए जिससे कि हम उनको सर्दी से बचा पाएँ। तो इसलिए मैंने एक बहुत ही अच्छा पुराने समय से चलता हुआ आया हुआ, जो हमारी दादी नानी सब लोग ने यूज़ किया है, एक ऐसा ऑयल आपके लिए मैं बनाऊंगी जो हम अपने बच्चों को बचा सकते हैं सर्दी जुकाम होने से। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं आपको ज़्यादा टाइम ना लेते हुए स्टार्ट करती हूँ ये तेल को बनाना, क्योंकि बहुत ही फ़ायदेमंद होता है ये बच्चों के लिए ऑयल, और उनकी मसाज करने के लिए बहुत ही अच्छा ऑयल होता है ये। उनकी मांसपेशियों को मजबूत करता है बच्चों की, और दूसरा उनको सर्दी जुकाम होने के सिम्टम्स से बचाता है। जैसे तो फ्रेंड्स, ऑयल बनाने के लिए जो हमें इंग्रेडिएंट्स चाहिए होंगे वो मैं आपको बता देती हूँ। तो सबसे पहले लिया है मैंने ये लहसुन की कुछ कलियाँ, लगभग 10-12, और ये 5 मैंने लौंग डाली हैं। 1 चम्मच है अजवाइन, और 1 चम्मच है मेथी दाना, और ये 100 ml है ऑयल, सरसों ऑयल। ये ऑयल प्योर है, तो प्योर ही अच्छा रहेगा अगर आप लोग प्योर यूज़ करेंगे। तो ये मैंने प्योर ऑयल लिया है, और अभी मैं आपको बताती हूँ कि किस तरीके से हमें इसको बनाना है। तो चलिए फ्रेंड्स, अभी करते हैं स्टार्ट इसको बनाने के लिए। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे मैंने रख दिया ये कढ़ाई गैस पे, और गैस को हम कर लेंगे ऑन, और इसमें मैं डाल दूँगी अभी ऑयल। तो ऑयल डालने के बाद में हमें थोड़ा सा ऑयल को गरम करना है, ताकि तो यहाँ पे ऑयल हो गया है गरम, और इसमें मैंने ये लहसुन डाल दिया है। और लहसुन डालने के बाद में इसमें लौंग और अजवाइन, और हम मेथी दाना भी डाल देंगे। तो अभी मैं लौंग डाल रही हूँ, और बाकी बची हुई अजवाइन और मेथी दाने को भी हम डाल देंगे इस उबलते हुए ऑयल में, इसी तरीके से। और थोड़ी देर पकाना है हमें बस। डालने के बाद में ज़्यादा इसको काला नहीं करना है ऑयल को, और ज़्यादा लहसुन भी हमें ब्लैक नहीं करना है, ज़्यादा भूनना नहीं है तेल में। बस थोड़ा सा जब लाल हो जाएगा, एकदम लाल होने पर भी हम इसको बंद कर लेंगे गैस को। तो इसमें ज़्यादा टाइम भी नहीं चाहिए बनाने के लिए, बहुत ही जल्दी से बन जाता है। लगभग 5 मिनट के अंदर ये तेल बहुत अच्छा हमारा बन के तैयार हो जाएगा, और हम फिर इसको अपने बच्चे के लिए यूज़ कर सकते हैं। अगर हम सुबह में जब बच्चे को नहलाने से पहले मालिश करते हैं तेल की, तो इस तेल की ज़रूर करें, जिससे कि बच्चों की बॉडी हीट रहेगी काफ़ी, और बच्चे को सर्दी नहीं लगेगी। तो 1 घंटा पहले नहाने के हम मालिश कर सकते हैं इस तेल से। और अगर बच्चा पहले से बीमार है, सर्दी खांसी हुई हुई है, तो तब भी हम इस तेल को यूज़ कर सकते हैं। रात में उसके छाती पे और पैरों के तलवे में इस तेल की मालिश करें, जिससे कि जो आपके बच्चे को दिक्कत हो रही है वो नहीं होगी, और जल्दी ठीक हो जाएगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा तेल भी अब बिल्कुल रेडी है। तो हम इसको ठंडा होने देंगे, और ठंडा होने के बाद में छान के किसी बर्तन में रख लेंगे करके। तो फ्रेंड्स, आज की ये वीडियो आप
आपको कैसी लगी बच्चों के लिए, जो मैंने आज होम रेमेडी आपको बताई है कि सर्दी में हम बच्चों के लिए कौन सा तेल लगाएं जिससे कि उनको जुकाम वगैरह ना हो। तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताएं कमेंट्स करके। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना, ताकि मेरी आने वाली वीडियो की सारी नोटिफिकेशन फ्रेंड्स आपको तुरंत मिले। तो मैं मिलूंगी आपको एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, लव यू ऑल।